हे होपमाइंड्स, दिस इज मी एजे। भाई जब भी मैं ना आउटडोर में वीडियो शूट करने जाता हूँ ना, तो इतना ज़्यादा विंड ब्लास्ट का साउंड आता है। और कभी कभी ना इतना ज़्यादा एको आ जाता है कुछ कुछ जगहों पे, जैसे कि मेरा ये ऑप्टिकल शॉप है। भाई मैं कुछ सोल्यूशन ढूंढने में लगा हुआ हूँ, तो मैंने फ्लिपकार्ट से एक चीज़ ऑर्डर किया है जो है विंड पर। ठीक है, ये कुछ हद तक तुम्हारा विंड ब्लास्ट का साउंड ना कम कर देता है। जो प्रोडक्ट मुझे सस्ते में मिल रहा था, मैंने वही प्रोडक्ट उठा लिया है टेस्टिंग के लिए। ठीक है, मैंने दो प्रोडक्ट ऑर्डर किया है। देखो भाई इसमें क्या लिखा हुआ है, एक तो एक दिक्कत है, इसमें लिखा है विंडशील्ड। ठीक है, पर विंडशील्ड। और दूसरा प्रोडक्ट जो है ना, उस पर क्या लिखा है ये देखो भाई, यहाँ पे लिखा हुआ है, आ गया, हाँ, पर विंडस्क्रीन। भाई एक तो नाम में इतना कन्फ्यूजन, उनको खुद को पता नहीं कि कौन सा नाम पे ये बिकना चाहिए। और ये ढूंढने में भी इतना ज़्यादा परेशान हो गया हूँ ना मैं। तो दो ही प्रोडक्ट मिला है कम दाम में, मैंने दोनों उठा लिया है। चलो ठीक है, फटाफट से उसका करते हैं अनबॉक्सिंग। JSD Pro पड़ा है 199 रुपीज़ का, जो कि सबसे सस्ता वाला था फ्लिपकार्ट में, वो मैंने उठा लिया है। सस्ता वाला प्रोडक्ट होके भी उसका पैकेजिंग ना बहुत अच्छा है। देखो भाई इसके अंदर एक और पैकेट बिल्कुल बोया के माइक जैसा लगता है उसका पैकेजिंग। चलो उसको फटाफट से ओपन करते हैं। इसके अंदर क्या दिएगा, और भी कुछ होगा शायद इसके अंदर। वीडियो का लेंथ छोटा रखने के लिए मैं जल्दी से जल्दी प्रोडक्ट को ओपन करने की कोशिश कर रहा हूँ कि इसके अंदर क्या। मुझे लगा ही था कुछ तो दिया गया है, कुछ और दिया गया है, पता नहीं क्या दिया गया। नहीं, कुछ और नहीं दिया गया है। ये क्या, थैंक यू कार्ड दिया गया है। और दूसरा भाई बैग, भाई ये बैग ना भाई बहुत अच्छा है। अंदर ना सॉफ्ट वाला फिनिश दिया गया और बाहर ना लेदर जैसा फिनिश दिया। चलो अभी प्रोडक्ट देखते हैं, प्रोडक्ट कैसा है, उसका यूज़ कैसे करते हैं। हमारा JSD Pro पे लाइट पड़ते तो चमक रहा है, कतई जुगनू बने फिर रहा है। बाकी भाई ये पता नहीं ये पैदाइश ही गंदा है कि ऐसे ही गंदा हो गया है, बिल्कुल बियर्ड जैसा फील आ रहा है, एकदम सॉफ्ट नहीं है। बाकी यहाँ पे जो अटैचिंग वाला पार्ट दिया है, बिल्कुल सॉफ्ट सा एक मटेरियल दिया है, मुझे ये ज़्यादा पसंद आ गया इसका अटैचिंग वाला पार्ट। बाकी इसको यूज़ करके देखते हैं कि इसे कितना नॉइस कैंसिल करता है, कितना विंड ब्लास्ट को ये कम कर देता है। अभी फटाफट से दूसरा प्रोडक्ट ओपन करते हैं, जो कि है ये स्टेला। भाई ये प्रोडक्ट ना 277 रुपये का पड़ रहा है। और उसका पैकेट देखो भाई कितना सिंपल पैकेट है, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, बस एक कार्डबोर्ड से मुड़ के दिया गया है इसको। ठीक है, जल्दी से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं भाई क्या दिया है। कुछ तो दिया होगा, नहीं भाई ये क्लियर बैग में सिर्फ यही भर दिया गया है। और बैग भी बिल्कुल प्लास्टिक से सिंपल सा दिया गया है। इसको ओपन कर लेते हैं और उसको निकाल लेते हैं कैसा है ये। ओह, कितना सॉफ्ट है ये भाई। इसका कलर देखो कितना अच्छा है, ज़्यादा शाइन नहीं करता है, लेकिन भाई ये इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। ये प्रीमियम जैसा लुक आता है भाई इसके अंदर। और बाकी इसका जो यहाँ पे ये जो अटैचिंग वाला पार्ट दिया गया ना, इस पे एक रबर बैंड लगाया गया है। उसके जैसा कुछ प्लास्टिक नहीं दिया गया, लेकिन ठीक है चलता है। तो अभी जो आवाज़ सुन रहे हो ना, वो है JSD Pro। कैसा लग रहा है सुनने में। साउंड ब्लास्ट ने को काफ़ी हद तक कम हो गया है इसमें। तो अभी जो आवाज़ सुन रहे हो ना, वो है स्टेला। भाई देखने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन बार बार बोल रहा हूँ इतना सॉफ्ट भी है ना, लेकिन इसमें साउंड ब्लास्ट ने को कम हुआ ही नहीं। भाई JSD Pro भले ही देखने में अच्छा ना हो, लेकिन ये ना अपना काम बखूबी करता है भाई। इसका जो यहाँ पे ये रबर वाला जो अटैचिंग पार्ट दिया गया है ना, और इसके अंदर जो एक कुशन जैसा चीज़ है ना, जिसके अंदर वो माइक्रोफोन अटैच्ड होता है, ये दोनों चीज़ की वजह से ना ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से काम करता है। और एक चीज़ है भाई, इसका फर भले ही बिल्कुल राफ जैसा हो, सॉफ्ट ना हो, लेकिन भाई इसकी यही खासियत है ना, जिसकी वजह से हवा ना इसके अंदर नहीं जाता। मतलब आप इसके अंदर माइक्रोफोन रखोगे तो हवा का विंडशील्ड का जो साउंड होता है ना, वो विंड ब्लास्ट का साउंड बहुत कम हो जाता है। और अगर दूसरी तरफ अगर हम लोग स्टेला की बात करें, तो भाई ये है बहुत सॉफ्ट, देखने में भी बहुत अच्छा है, लेकिन इसका फर ना इतना ज़्यादा सॉफ्ट है, अगर ज़्यादा विंड ब्लास्ट होने लगे तो ये इसको रोक नहीं पाएगा। ये हवा इसकी फर के अंदर से जाके माइक्रोफोन पे हीट करेगा और आपको विंड ब्लास्ट का साउंड बहुत ही तगड़ा वाला सुनाई देने वाला है। कोई भी फर ना अच्छे से तभी काम करेगा जब ना उसका जो डेंस है ना, वो अच्छा हो। और उसका जो फाइबर दिया गया है ना, ये फाइबर अच्छे से लगा हुआ हो, ताकि कोई हवा अंदर ना जा सके। ठीक है, तो दोनों में ही इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी JSD Pro
बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करता है। आप चाहो तो इसके ऊपर जा सकते हो, मतलब इसकी तरफ जा सकते हो, इसको यूज़ कर सकते हो। बाकी आप महंगा वाला ले लो, कुछ ज़्यादा ही महंगा आता है, कुछ बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तो महंगा वाला ले लो, या फिर रात को शूट करो, ज़्यादा अच्छा है फैन बंद करके। और कोशिश करना कि ऐसा वाला जो रबर का अटैचिंग पार्ट हो वही ले लो, क्योंकि इसके अंदर तक ना ये ऐसा डिज़ाइन किया गया है, अब जब माइक्रोफोन इसके अंदर रखोगे ना तो हवा किसी एंगल से आके उसको हिट नहीं कर पाएगा, तो बहुत अच्छा विंड ब्लास्ट का साउंड वो ब्लॉक कर देता है, ठीक है। और रबर वाला इतना अच्छा काम नहीं करेगा, इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप रबर वाला को छोड़ो और ऐसा सॉफ्ट प्लास्टिक का जो अटैचिंग होता है उसके साथ